व्हाट्सअप नमस्कार, मैं श्रीनिकेत आप सबका स्वागत करता हूँ और मैं ब्लॉगिंग चैनल केम पर आर ब्लॉग्स। सो टुडे इज़ प्रिटी मच द एंड ऑफ द ईयर, 29 दिसंबर है एंड अ फ्यू डेज अगो आई गॉट द रिमाइंडर कि अपनी अपाचे की 4th फ्री सर्विस पेंडिंग है। तो एक्चुअली मैंने फर्स्ट सर्विस के वक्त ही अपना ऑयल चेंज किया था, उसके बाद जो 2 सर्विसेज थी उसमें ऑयल चेंज किया नहीं। सो अभी हम वही करने जा रहे हैं। फर्स्ट ऑयल चेंज हुआ था एट 900 किलोमीटर्स ड्यूरिंग द फर्स्ट सर्विस और अभी 4680 किलोमीटर्स हो चुका है। सो इट्स अबाउट टाइम टू चेंज द ऑयल। एंड अगर मैं बात करूँ मेरी खुद की एक्सपीरियंस की विद द TVS 24 सिंथेटिक एट अराउंड 3000 किलोमीटर्स आफ्टर द ऑयल चेंज मुझे थोड़ा लगने लगा था कि इंजन थोड़ा सा रफ चलने लगा कि माइलेज थोड़ा ड्रॉप हो गया, क्योंकि पहले 37 to 40 दे देती थी, अब लगभग 35-36 देने लगी है। अबाउट सम अदर इश्यूज़, अपने डिस्क का जो प्रॉब्लम है, रियर डिस्क का जो नॉइज़ का इशू है वो अब तक रिजॉल्व नहीं हुआ है। एक्चुअली ये स्टैंडर्ड प्रोसीजर है कि हर एक सर्विस में टेक्नीशियन को जो ब्रेक पैड्स होते हैं दोनों आगे के और पीछे के वो निकाल के प्रॉपरली क्लीन करने होते हैं, पर अपने टेक्नीशियन भाई साहब ने अब तक वो किया ही नहीं है। एंड दैट इज़ आफ्टर मी टेलिंग हिम मल्टीपल टाइम्स। तो इस बार करने होंगे उन्हें, अदरवाइज़ तकलीफ़ हो जाएगी। एनीवेज वी आर हियर एट द सर्विस सेंटर। तो अभी मैं सर्विस सेंटर आया था एंड इंस्टाग्राम के थ्रू राकेश भैया से मेरी मुलाकात हो गई। सर्विस को थोड़ा टाइम है एंड ही हैज़ रिसेंटली बॉट ए 164V स्पेशल एडिशन। सो कॉन्ग्रेचुलेशंस। तो अभी ये कह रहे हैं कि थोड़ा चक्कर मार के आइए देखे। सो वी डिसाइडेड कि वाई नॉट थोड़ा चाय भी मार लेते हैं, थोड़ा टाइम भी पास हो जाएगा और एक्सपीरियंस भी हो जाएगा बाइक का। दिस 160 इज़ ऑल्सो वेरी लवली बाइक मैन। थोड़ा कैनॉट प्लेस की तरफ जा रहा है एंड दिस स्पेशल एडिशन ऑल्सो गेट्स द सेम इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर लाइक द 200। थोड़ी जल रही है बस 25,000 रुपये ज़्यादा दिए। सो फार आई एम मोस्ट इम्प्रेस्ड विद द रिफाइनमेंट ऑन दिस बाइक मैन। इट इज़ सो ब्लडी स्मूथ, super refined experience. Cheers. बाइक इज़ ऑन द स्टैंड। तो सबसे पहली चीज़ जो सारे बोल्ट्स है वो रीटॉर्क होंगे। ये बेसिक काम पहले कर लेंगे, एडजस्टिंग द चेन। एक्चुअली बात ऐसी है कि हर एक अपाचे 200 या 160 में ये जो ABS का टोनर रिंग होता है जो डिस्क के बीच में होता है, उस पर एक प्लास्टिक का कवर चढ़ता है। तो मेरी बाइक में वो फैक्ट्री से ही नहीं था एंड दैट इज़ नॉट गुड, बिकॉज अगर वो टोनर, ये सेंसर की रिंग होती है, ये अगर डैमेज हो गई तो दैट कैन बी हार्मफुल। एक्चुअली लास्ट टाइम ही मुझे करना था पिछले ही सर्विस में, बट क्योंकि ये अवेलेबल नहीं था आई हैड टू ऑर्डर द पार्ट एंड इस टाइम फॉर्चुनेटली आ गया। तो ये किसी अलग बाइक का आया है, शायद 160 का है, तो अपनी बाइक में नहीं बैठ रहा क्योंकि एक्सेल का डायमीटर भी अलग है। 160 का हो सकता है या फिर रेडर का भी हो सकता है। नहीं, रेडर में तो ABS नहीं आता है, एनीवेज इसे वापस देना पड़ेगा। सो ही हैज़ चेंज द पार्ट। अब आप देख सकते हैं कि काफ़ी बड़ा है सेंटर का होल। दिस इज़ द पार्ट नंबर। पहले शायद 160 का आया, तो इसे फिर से अब एक्सेल खोलना पड़ेगा ड्यू टू वारंटी रीजंस, क्योंकि TVS को रिकॉर्ड जाता है हर बाइक का, इसीलिए मैं इस टाइम ये TVS का वापस डाल रहा हूँ। 10W30 1.2 लीटर की ये बॉटल आती है एंड द कॉस्ट इज़ 785 रुपीज़। अब कई लोगों ने मुझे कैस्ट्रॉल भी रिकमेंड किया है एंड मोटूल तो ऑब्वियसली सब यूज़ करते हैं। तो बात ऐसी है कि अदर दैन दी OEM ऑयल, द रिकमेंडेड ऑयल बाय द कंपनी, सर्विस सेंटर में अगर आप ऑयल चेंज करने जाएंगे तो ये दूसरी कंपनी का ऑयल आपको डाल के नहीं देंगे। दैट इज़ अ सिंपल रूल। ऑब्वियसली खुद का घाटा क्यों करे ये लोग। तो अभी ऑयल चेंज होगा एंड ऑल्सो द ऑयल फिल्टर। सो बात ऐसी है, इनफ इज़ इनफ, कि मैंने ये चैनल शुरू किया था सो दैट यू कैन गेट एन ऑनेस्ट ओनरशिप एक्सपीरियंस एंड आई हैव टू बी ब्रूटली ऑनेस्ट अबाउट एवरीथिंग आई डू विद दिस बाइक। सो आज मैं निकला हूँ वंस अगेन टू द सर्विस सेंटर। इसके पहले की जो क्लिप थी वो लिटरली 10 से 15 दिन पुरानी है। द रीज़न बीइंग कि ये जो भाई साहब है ना, गाइज आई हैव टू बी ब्रूटली ऑनेस्ट दिस टाइम, जो टेक्नीशियन भाई साहब है वो बातें सुनते नहीं हैं, काम करते नहीं हैं, आधे से ज़्यादा काम अधूरे कर देते थे एंड यूज टू टेक वे टू मच, एटलीस्ट 4 to 5 hours
to complete even basic servicing on my Apache. And this time मुझे ये बिल्कुल भी बर्दाश्त नहीं हुआ कि कोई अपने बाइक के साथ अपनी लव्ड पोजीशन के साथ इतना ज़्यादा कैजुअल कैसे रह सकता है. I had to complain. मैं थोड़ा कॉलेज के प्रोजेक्ट के वर्क से पुणे गया था. That's why it took me so long to get the bike back to the service center to complete the incomplete work done by the great technician. One more thing, जब तक आप ये ब्लॉग देखेंगे तब तक मैंने एक मेजर मॉडिफिकेशन अपने बाइक पर कंप्लीट मैं कर चुका हूँगा इन दिस एरिया. मुझे पता है मेजॉरिटी ऑफ द पीपल आर वेटिंग फॉर दिस मॉड, क्योंकि मैंने ये सेम अपडेट कुछ दिनों पहले भी दिया था. बट देन अगले कुछ जो ब्लॉग्स आने वाले हैं आफ्टर दिस सर्विसिंग वीडियो, दे आर गोना बी ऑन दैट स्पेसिफिक मॉड इटसेल्फ. और वो काफ़ी सारे बंदों के लिए हु ओन द 200 4V स्पेसिफिकली काफ़ी ज़्यादा हेल्पफुल होने वाला है. आई एम हियर एंड आई एम प्रॉब्ली द फर्स्ट वन टू गेट इन. सचिन सर आहेत का? फाइनली अब जाकर जो 4th फ्री सर्विस है वो कंप्लीट हो चुकी है आफ्टर वेट ऑफ फ्रिकन 15 डेज. एनीवे, सो अब जब मैं सेकेंड टाइम आया था तो मैंने रिकॉर्ड किया है एंड मैं अब आपको एक्सप्लेन करता हूँ एग्जैक्टली हुआ क्या था, क्योंकि मैं वहाँ पर ज़्यादा बात नहीं कर पाया. फर्स्ट ऑफ ऑल, लास्ट सर्विस के टाइम ऐसा हुआ था कि जो टेक्नीशियन महाशय है जिससे मैं थोड़ा गुस्सा हूँ क्योंकि वो काम करते नहीं ये बताए हुए, तो उन्होंने जो ब्रेक पैड्स है जो मैं हर बार कहता हूँ कि खोल के क्लीन करो, नहीं किए थे. बाकी एक दो काम भी है वो भी नहीं किए थे. और वो हमेशा ऐसा करते हैं कि जो चेन स्लैग होता है, पर चेन का जो सेटिंग होता है वो बहुत ज़्यादा टाइट करके रखता है. एंड उसके पीछे पर्पज़ ये है कि उससे जो स्प्रॉकेट किट है वो जल्दी वेयर आउट होती है. बट आई वॉज पिस्ड ऑफ एट हिम बिकॉज ऐसे काम करोगे तो कैसे चलेगा भाई, वो भी दूसरे की गाड़ी के साथ. सो हुआ ये कि मैं बीच में थोड़ा बिजी था इसलिए गाड़ी नहीं ला पाया. बट देन आई कंप्लेंट टू द मैनेजर कि ऐसा ऐसा हो रहा है मेरे बाइक के साथ, काम ठीक से नहीं हो रहा है और जो कुछ हो रहा है वो ठीक से नहीं हो रहा है. सो ही डिस्कस दैट विद द ओनर, डायरेक्टली विद द ओनर ऑफ द डीलरशिप एंड द सर्विस मैनेजर. एंड वो जो टेक्नीशियन भाई साहब है उन्हें सबक मिल चुका है. आई वोंट गो मच इनटू द डिटेल्स ऑफ दैट थिंग, उनका वो इंटरनल मैटर है. बट अब बात करते हैं कि एग्जैक्टली मेरे साथ क्या हुआ मेरे बाइक के साथ. दैट इज़, तो आज जो टेक्नीशियन थे दूसरे, उन्होंने पूरे कैलिपर्स डिसमेंटल किए, जो पूरी असेंबली होती है वो डिसमेंटल करके प्रॉपरली क्लीन की विद द हेल्प ऑफ अ प्रॉपर क्लॉथ, सैंड पेपर, कंप्रेस्ड एयर एंड ऑल दैट. एंड उसके बाद ये ऑब्जर्व हुआ कि फ्रंट ब्रेक पैड्स जो है दे वर वॉर्न आउट कम्प्लीटली. आई मीन नॉट कम्प्लीटली बट 80% तक वो वॉर्न आउट हो चुके थे. एंड अगर अभी निकाल ही दिया है, पूरे डिसमेंटल किया ही है, तो वाई नॉट रिप्लेस देम. ये आस्क मी फर्स्ट. उसके बाद ब्रांड न्यू ब्रेक पैड्स जो है, फ्रंट ब्रेक पैड्स वो गाड़ी में डले एट 5000 किलोमीटर्स. कीप दैट इन माइंड. उसके बाद जो रियर ब्रेक कैलिपर्स है, आई मीन ब्रेक पैड्स है, वो निकल कर क्लीन हुए और उनमें काफ़ी लाइफ थी. एंड थोड़ा था मतलब गंदगी फंसी हुई थी, इसीलिए इतना नॉइज़ आ रहा था. तो अब जो ब्रेक्स है वो एकदम अलग ही फील दे रहे हैं. आई मीन फील कम हो चुका है और थोड़े ज़्यादा ही शार्प हो चुका है. तो उन्हें अब थोड़ा बेड इन होने में टाइम लगेगा क्योंकि ब्रांड न्यू कैलिपर्स है ना. आई एम सॉरी, ब्रांड न्यू ब्रेक पैड्स है. ऑलराइट, आफ्टर द ब्रेकिंग वर्क वाज डन, जो चेन स्लैक है वो एडजस्ट हुआ, क्योंकि जैसे कि मैंने आपको कहा जो दूसरे महाशय है वो बहुत ज़्यादा टाइट करते थे, तो चेन स्लैक ठीक से एडजस्ट हुआ. एंड जो यूजुअल स्टफ होता है एडजस्टमेंट ऑफ द बोल्ट्स एंड स्टफ, पिछला एक्सेल भी ग्रीस करके दिया. आई मीन आई इंसिस्टेड हिम, तो पिछला एक्सेल भी ग्रीस हुआ. सो इन ऑल इससे हमें यही सीख मिलती है कि अगर एक टेक्नीशियन जो है वो ठीक से काम नहीं करना है अपना, उस टेक्नीशियन को दिमाग मत लगाइए, उससे मत कहिए कि आप कर ही नहीं रहे हैं ऑल दैट. आप हायर अथॉरिटीज़ के पास जाइए, आई मीन द मैनेजर, और अगर गरज पड़े तो डायरेक्ट ओनर, और उनसे जाकर कंप्लेंट कीजिए कि ऐसा ऐसा हो रहा है. आपका इशू सॉल्व होगा 100%. एनीवेज, दैट्स प्रीटी मच इट फ्रॉम माय साइड. इफ यू लाइक दिस वीडियो फॉर व्हाटसोएवर रीजन, don't forget to hit that like button and subscribe to the channel right away for plenty more vlogs coming your way. Have a positive attitude and a negative report. I'll see you next time. Bye bye.